हे गाइस, सो वेलकम टू द वीडियो। तो आज का जो टाइपिंग टेस्ट है उसका एक चैलेंज है जो कि 5 मिनट का टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। और हम जो अपना टारगेट रखेंगे वो जो स्पीड है 50+ रखेंगे और जो एक्यूरेसी है वो 95+ रखेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सो हियर इज़ द रिजल्ट गाइज। तो मैंने 50 का स्पीड बोला था बट इट्स 57 और एक्यूरेसी भी 95+ बोला था बट 98% है। ठीक है, देख सकते हो आप। और जो नेट स्पीड है यही मायने रखता है, तो वो 56 है। ठीक है, तो जो टारगेट था वो तो अचीव हो गया और बहुत अच्छे तरीके से अचीव हो गया। और अगर आप लोग चाहते हो कि मैं टाइपिंग के ऊपर वीडियो बनाऊं कि कैसे टाइपिंग स्पीड को मेंटेन किया जाए, अच्छा किया जाए, तो आप कमेंट में अगर कमेंट करोगे 10 से 15 कमेंट आएंगे तो मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा कि आप अपने टाइपिंग को कैसे स्ट्रॉन्ग कर सकते हो।